सो गाइस अगर आप लोग कोई सेकंड हैंड बाइक परचेस करने जा रहे हैं तो मैं आप लोगों को 5 चीज़ें बताने वाला हूँ। सो गाइस पहली चीज़ आप लोगों को देखनी है, बाइक के इंजन में से कोई भी ऑयल लीकेज नहीं होना चाहिए, क्योंकि जैसे यहाँ पे भी कोई ऑयल लीकेज नहीं है। सेकंड चीज़ आप लोगों को जो चेक करनी है वो इसकी पैकिंग चेक करनी है इंजन की। देखो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो आप लोगों को दिख रही है ना वाइट सी लाइन, ये पैकिंग होती है, ये बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए। अगर यहाँ पे कुछ अलग रंग की है, यहाँ पे अलग रंग की है, या कुछ आप लोगों को अनइवन दिख रहा है तो उसमें आप लोगों को ये समझाओ कि बाइक का जो इंजन है या जहाँ पे भी पैकिंग है वो साइड खुली हुई है इंजन की, ठीक है। थर्ड चीज़ आप लोगों को बाइक का सेल्फ मार के देखना है। कार्बोरेटर वाली बाइक है 2 से 3 सेल्फ में अगर लग रहे हैं, स्टार्ट हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर FI बाइक है तो सिंगल सेल्फ में जो है बाइक को स्टार्ट हो जाना चाहिए।